भभूत। जैसे ही तुम्हारे ऊपर गिरेगा तुरंत उसके मुंह पे फूंक देना, वो बेहोश हो जाएगा। फिर डॉक्टर को बुलवा के सुई लगा देना। तथास्तु। हेलो डॉक्टर साहब, इस बार पूरा सिस्टम रेडी है, आप जल्दी से अमेरिकन सुई ले आइए बस। अरे कंपाउंडर जल्दी सुई दे। अरे यार डॉक्टर साहब वहाँ कहाँ पहुँच गए यार, सुई लगाओ जल्दी, किसी तरह से तो बेहोश किए हैं। खराब हो जाएगा अरे डॉक्टर साहब कहाँ चले गए? अरे यार इतना बढ़िया सुई लगाने का मौका मिला था तो साला डॉक्टर ही मारा जा रहा है। कंपाउंडर एक काम कर, सुई तू लगा। क्या जुलूम है।